वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। यह है दोस्तों कार्बोरेटर गास्केट। कार्बोरेटर गास्केट देख सकते हैं ऊपर में कटा हुआ है, बट इससे कोई भी दिक्कत नहीं है। आपके ब्रश कटर मशीन का कार्बोरेटर गास्केट बहुत ही ज़्यादा डैमेज है तो आप उसे चेंज कीजिए। और ये देखिए दोस्तों, ये है कार्बोरेटर। ये जो कार्बोरेटर है ये इसी मशीन का है। मैंने सिर्फ इसे पेट्रोल से वॉश किया है। कार्बोरेटर में देखिए एक ओरिंग लगता है, यह ओरिंग को आप इस तरह से कार्बोरेटर में लगा दीजिए। कार्बोरेटर का ओरिंग आपके मशीन का कटा हुआ है, फटा हुआ है, डैमेज लग रहा है देखने में, तो आप उसे चेंज कीजिए। एक न्यू कार्बोरेटर ओरिंग लगाइए। कार्बोरेटर लगाना बहुत ही आसान है दोस्तों। एयर क्लीनर इनसाइड कवर में एक पत्ती लगता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एयर क्लीनर इनसाइड कवर में एक छोटा सा बूश है। बूश के पास आपको इस तरह से लगाना है ये पत्ती को। यह पत्ती को लगाकर इस तरह से आपको प्रेस करना है। फिंगर से जब आप प्रेस करेंगे तो ये अच्छी तरह से बैठ जाएगा, लग जाएगा। देखिए फिट हो चुका है। 4 mm का एलेंकी जो हमने यहाँ पर फंसाया था, उस एलेंकी बोल्ट को 4 mm एलेंकी से खोल देना है। 4 mm का एलेंकी बोल्ट हमने खोल दिया है। अब मैं फिट करने वाला हूँ एयर क्लीनर इनसाइड कवर। यहाँ पर आपको लॉन्ग एलेंकी बोल्ट लगाना है 4 mm का। नीचे की तरफ आपको 4 mm का लॉन्ग एलेंकी बोल्ट लगाना है। देखिए एलेंकी बोल्ट लग चुका है। ये देखिए 8 नंबर का 2 नट है। 2 नट आपको यहाँ पर इस तरह से लगाना है। 8 नंबर का दोनों नट को इस तरह से फंसाने के बाद नट और एलेंकी बोल्ट टाइट करने से पहले आपको यहाँ पर पाइप ब्रीदर लगाना है। सिलेंडर कवर में इस तरह से पाइप ब्रीदर को लगा दीजिए। देखिए पाइप ब्रीदर लग चुका है। 8 नंबर नट को टाइट करने के लिए मैं यूज कर रहा हूं गोटी हैंडल। 8 नंबर का गोटी और हैंडल से मैं इस नट को टाइट कर रहा हूं। रिंग रेंज या डाल रेंज का इस्तेमाल कर सकते हैं। 4 mm का स्मॉल एलेंकी बोल्ट 4 mm एलेंकी लेकर इसे फुल टाइट कर देना है। एयर क्लीनर इनसाइड कवर नीचे में 2 एलेंकी बोल्ट को फुल टाइट करना है और ऊपर में 8 नंबर का 2 नट फुल टाइट करना है। आइए चौक लीवर को अच्छी तरह से समझ लेते हैं। चौक में अभी मशीन है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। कार्बोरेटर का हॉल अभी बंद है, जैसा कि आप देख सकते हैं। चौक लीवर अभी ऊपर में है। चौक लीवर को हम इस तरह से नीचे करेंगे तो देखिए कार्बोरेटर का हॉल खुल चुका है। अभी मशीन हमारा चौक में नहीं है, चौक लीवर नीचे है। अगर आपका मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आप मशीन को चौक में स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको चौक में मशीन नहीं चलाना है। चौक में मशीन नहीं चलाना है। क्लच असेंबली को फिट करने से पहले आप क्लच ड्रम को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। ये देखिए ये क्लच ड्रम है दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं क्लच ड्रम में रड लगता है। ये देखिए रॉड यहाँ पर लगता है क्लच ड्रम में, जैसा कि आप देख सकते हैं। क्लच ड्रम का जो दाता है आप उसे अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। अगर ये डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में प्रॉब्लम आएगा, घास नहीं काटेगा मशीन। ये है क्लच का स्प्रिंग। देखिए जब मशीन चलता है तो क्लच कुछ इस तरह से काम करता है, स्प्रिंग इस तरह से फैलता है। क्लच स्प्रिंग सही होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके मशीन का क्लच या क्लच स्प्रिंग डैमेज रहेगा तो रिकॉइल स्टार्टर खींचने पर ब्लेड घूमने लगेगा। मशीन स्टार्ट करते ही ब्लेड ऑटोमेटिक घूमने लगेगा। इसलिए आप क्लच और क्लच स्प्रिंग को अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। क्लच स्प्रिंग या क्लच डैमेज है, टूटा हुआ है, तो आप उसे चेंज कीजिए। दोस्तों क्लच असेंबली को टाइट करने के लिए आपको यहाँ पर 5 mm का 4 एलेंकी बोल्ट मिलेगा। 5 mm का 4 एलेंकी बोल्ट आपको इस तरह से पहले फंसा देना है। 5 mm का एलेंकी लेकर सभी बोल्ट को पहले आप इस तरह से फंसा दीजिए। जब ये सभी बोल्ट अच्छी तरह से फंस जाए इसके बाद आपको सभी बोल्ट को फुल टाइट कर देना है। दोस्तों ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये पार्ट 4 वीडियो है। अगर आपने अभी तक पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 वीडियो नहीं देखा है तो पहले यह सभी वीडियो को देखिए। पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 वीडियो का लिंक मैंने इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। लिंक पे क्लिक करके आप सभी वीडियो को आसानी से देख सकते हैं। फ्यूल टैंक सपोर्ट रबड़ आपको इस तरह से लगाना है। ये देखिए फ्यूल टैंक सपोर्ट रबड़ आपको यहाँ पर 2 लगाना है। चलिए अब मैं आपको फिट करके दिखाऊंगा फ्यूल टैंक। देखिए फ्यूल टैंक को लगाना बहुत ही आसान है। इस तरह से आप फ्यूल टैंक को आराम से लगा सकते हैं। दोस्तों आपके पास 4 स्टॉक ब्रश कटर है या 2 स्टॉक ब्रश कटर है, किसी भी मशीन का कोई सा भी स्पेयर पार्ट्स आप घर बैठे ही खरीदना चाहते हैं, स्पेयर पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल है, अभी ऑर्डर करें। इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। रिकॉइल स्टार्टर को मैं फिट कर रहा हूं। रिकॉइल स्टार्टर में 3 एलेंकी बोल्ट आपको लगाना है। 4 mm का स्मॉल एलेंकी बोल्ट आपको यहाँ पर इस तरह से फंसाना है। यह है दोस्तों स्टैंड फ्यूल टैंक। स्टैंड फ्यूल टैंक में लॉन्ग एलेंकी बोल्ट लगाना है। 4 mm का लॉन्ग एलेंकी बोल्ट आपको यहाँ पर फिट करना है स्टार्टर में लगाने के लिए। ये देखिए नीचे वाला जो बोल्ट है वो लॉन्ग बोल्ट है। 4 mm का एलेंकी लेकर यह दोनों बोल्ट को पहले एक बराबर टाइट कीजिए। इसके बाद आप इसे फुल टाइट कर दीजिए। नीचे का 4 mm का 2 एलेंकी बोल्ट फुल टाइट करने के बाद ही आपको ऊपर का बोल्ट फुल टाइट करना है।
इंजन को उल्टा करके अब आपको यहाँ पर 4 mm का 2 Allen के बोल्ट लगाना है स्टैंड फ्यूल टैंक में। दोस्तों, क्या आपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं? वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, ये जो आप अभी स्पार्क प्लग देख रहे हैं, ये स्पार्क प्लग इसी मशीन का है। स्पार्क प्लग का कार्बन हमने क्लीन कर दिया है। स्पार्क प्लग में करंट चेक करने के लिए आपको प्लग कैप में इस तरह से स्पार्क प्लग को लगाना है। तो जैसा कि आपने देखा स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है। चलिए, करंट आ रहा है स्पार्क प्लग में। स्पार्क प्लग को चलिए मैं फिट कर देता हूं। स्पार्क प्लग को पहले आप इस तरह से हाथों से फंसा लीजिए। स्पार्क प्लग फुल गुना जब हाथों से चढ़ जाए उसके बाद आपको इस तरह से स्पार्क प्लग का जो रेंज है उसे लेकर फुल टाइट कर देना है। ये देखिए प्लग फुल टाइट हो चुका है। स्पार्क प्लग को फुल टाइट करने के बाद अब आपको स्पार्क प्लग का जो कैप है उसे लगा देना है। प्लग कैप टाइट होना चाहिए, स्पार्क प्लग कैप फुल टाइट होना चाहिए। अगर प्लग कैप ढीला रहेगा तो आपकी मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। फ्यूल टैंक कैप को मैं खोल रहा हूँ। देखिए फ्यूल टैंक कैप खुल चुका है। फ्यूल टैंक से फ्यूल फिल्टर को बाहर निकालने के लिए आपको इस तरह का वायर का इस्तेमाल करना है। वायर का इस्तेमाल करके आप फ्यूल टैंक से फ्यूल फिल्टर को बाहर निकाल सकते हैं। ये देखिए फ्यूल फिल्टर इस तरह से फ्यूल पाइप से बाहर निकाल सकते हैं। ये देखिए फ्यूल फिल्टर है। ये फ्यूल फिल्टर को चेक कर लीजिए, डैमेज नहीं होना चाहिए। फ्यूल फिल्टर ब्लॉक है तो आप इसे एयर मार्कर क्लीन कर लीजिए। ये देखिए मैंने एयर मार्कर इसे क्लीन कर दिया है। फ्यूल फिल्टर आपके मशीन का ब्लॉक है, क्लीन नहीं हो रहा है। फ्यूल फिल्टर डैमेज है, टूटा हुआ है तो आप उसे चेंज कीजिए, एक नया फ्यूल फिल्टर लगाइए। फ्यूल फिल्टर आपके मशीन का ब्लॉक रहेगा या डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। आपका मशीन स्टार्ट होकर बंद हो जाता है, एक्सीलेटर लेने पर मशीन अचानक से ऑफ हो जाता है। तो ऐसे में आप 3 आइटम को चेंज करके देख सकते हैं, स्पार्क प्लग, फ्यूल फिल्टर, कार्बोरेटर। यह तीनों आइटम को चेंज करने के बाद भी आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रहा है तो आपके मशीन का इंजन खोलकर देखना होगा, इंजन ओपन करके देखना होगा। कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, कुछ भी डैमेज हो सकता है। फ्यूल टैंक में 1/2 लीटर फ्यूल हमने डाल दिया है। पेट्रोल टैंक में 1/2 लीटर पेट्रोल हमने डाल दिया है। फ्यूल फिल्टर जिस पाइप में लगा हुआ है उस पाइप को आपको पहले लगाना है। ये देखिए इस पाइप में फ्यूल फिल्टर लगा हुआ है तो आप इसे इस तरह से लगा दीजिए कार्बोरेटर में। प्राइम बल्ब को प्रेस करके इस तरह से देख लीजिए, प्रेशर में पेट्रोल आना चाहिए। प्राइम बल्ब को प्रेस करने से इस तरह से प्रेशर में पेट्रोल आना चाहिए। अब आपको पाइप इस तरह से लगा देना है। पाइप लगाते वक्त भी आप चेक कर लीजिए, दोनों पाइप आपका कटा हुआ फटा हुआ डैमेज नहीं होना चाहिए। फ्यूल पाइप कटा हुआ या ब्लॉक रहेगा तो आपकी मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। कार्बोरेटर का जो प्राइम बल्ब है आप इसे अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, कटा हुआ फटा हुआ डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। प्लास लेकर मैं ऑयल कैप को खोलने वाला हूं। प्लास लेकर आप इस तरह से ऑयल कैप को खोल दीजिए। ऑयल कैप को खोलने के बाद अब आपको इंजन में ऑयल डालना है। 100 ml ऑयल डालना है आपको इंजन में। चलिए मैं आपको दिखा देता हूं कौन सा ऑयल डालना है। तो ये देखिए सर्वो का 20W40 इंजन ऑयल डालना है आपको। सर्वो सुपर 20W40 इंजन ऑयल आपको डालना है 100 ml। इंजन ऑयल आपको नाप कर डालना है। 100 ml इंजन ऑयल आपको डालना है नाप कर। ये देखिए 100 ml हमने ऑयल डाल दिया है। 100 ml इंजन ऑयल हमने डाल दिया है। ऑयल कैप क्लीन होना चाहिए, क्लीन करके ऑयल कैप को लगाइए। ये देखिए ऑयल सही बता रहा है। इंजन ऑयल आपको नाप कर ही डालना है, 100 ml से ज़्यादा इंजन ऑयल नहीं डालना है। प्लास लेकर ऑयल कैप को फुल टाइट कर देना है। ऑयल कैप हमने फुल टाइट कर दिया है। चलिए अब मैं आपको मशीन स्टार्ट करके दिखाऊंगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं चौक लीवर नीचे है, अभी हमारा मशीन चौक में नहीं है। देखिए कार्बोरेटर का हॉल खुला हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं चौक लीवर नीचे है, अभी हमारा मशीन चौक में नहीं है। तो चलिए हम मशीन को स्टार्ट करके दिखाएंगे आपको। रिकॉइल स्टार्टर खींचकर मैं मशीन को स्टार्ट करूंगा और चेक करूंगा मशीन कैसा चल रहा है।
जैसा कि आपने देखा मशीन बिल्कुल सही चल रहा है। मशीन का पिकअप लाजवाब है, बहुत ही ज़बरदस्त पिकअप है यह मशीन का। चलिए अब मैं आपको फिट करके दिखाऊंगा आउटर पाइप असेंबली। आउटर पाइप असेंबली में देख सकते हैं एक आपको हॉल दिखेगा, यह देखिए आपको हॉल दिख रहा है। एक और हॉल क्लच असेंबली में है, देख सकते हैं क्लच असेंबली में एक हॉल है। इसी हॉल में 4 mm का एलेंकी बोल्ट लगेगा। आउटर पाइप असेंबली क्लच असेंबली में देखिए इस तरह से लगाना है। आउटर पाइप असेंबली को इस तरह से क्लच असेंबली में लगाना है। आउटर पाइप असेंबली के अंदर में एक रॉड है, रॉड अंदर नहीं जा रहा है, रॉड क्लच ड्रम में नहीं लग रहा है। ब्लेड को हाथों से घुमाकर रॉड को क्लच ड्रम में फिट कीजिए, फिट हो जाएगा। आउटर पाइप असेंबली क्लच असेंबली में लग चुका है। यहाँ पर स्मॉल एलेंकी बोल्ट लगाना है 4 mm का, और ये लॉन्ग एलेंकी बोल्ट है। ये देखिए लॉन्ग एलेंकी बोल्ट 4 mm का आपको यहाँ पर लगाना है। 4 mm का 2 एलेंकी बोल्ट, 4 mm एलेंकी से यह दोनों बोल्ट को फुल टाइट कर देना है। इग्निशन कॉइल का वायर और ऑन ऑफ स्विच का वायर, ये देखिए वायर आपको इस तरह से लगाना है। ब्लैक वायर को रेड वायर में लगाना है और दूसरा वाला रेड वायर को ब्लैक वायर में लगाना है। ये वायर को आप उल्टा फिट नहीं कर सकते हैं, जो जिसमें लगना है वो उसी में लगेगा। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, इग्निशन कॉइल का वायर और ऑन ऑफ स्विच का वायर, दोनों वायर को हमने फिट कर दिया है। चलिए थ्रोटल केबल कार्बोरेटर में किस तरह से फिट करना है, चलिए मैं आपको फिट करके दिखा देता हूं। यहां पर आपको ध्यान से देखना है थ्रोटल केबल वायर और थ्रोटल केबल, यह दोनों को मैं किस तरह से फिट कर रहा हूं। देखिए ध्यान से देखिए मैं किस तरह से फिट कर रहा हूं, इसी तरह से आपको फिट करना है। थ्रोटल केबल का जो वायर है, अगर आप उसे सही से फिट नहीं करेंगे तो आपका मशीन स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा। ध्यान से देखिए मैं किस तरह से फिट कर रहा हूँ थ्रोटल वायर। देखिए कार्बोरेटर में जहाँ पर थ्रोटल वायर लगेगा यहाँ पर आपको हॉल नहीं दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पर हॉल नहीं है। स्मॉल स्क्रू ड्राइवर लेकर आप इसे इस तरह से घुमा दीजिए। स्मॉल स्क्रू ड्राइवर लेकर जब आप इसे इस तरह से घुमाएंगे तो आपको यहाँ पर हॉल दिखेगा। चलिए मैं आपको क्लियर दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर आपको हॉल दिख रहा है, ये देखिए यहाँ पर आपको छोटा सा हॉल दिख रहा है। दोस्तों इसी हॉल में आपको वायर फिट करना है, तो चलिए मैं आपको फिट करके दिखा देता हूँ। देखिए हॉल जो है वो आगे की तरफ रहेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं थ्रोटल वायर को किस तरह से लगा रहा हूँ, इसी तरह से आपको फिट करना है। इस तरह से फिंगर रखकर और एक्सीलेटर को प्रेस करेंगे तो ये देखिए वायर लग जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं वायर लग चुका है। थ्रोटल वायर लगाने के बाद इस तरह से गैप नहीं होना चाहिए, अगर इस तरह से गैप रहेगा तो मशीन स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा। थ्रोटल केबल में एडजस्टर बोल्ट लगा हुआ है, यह बोल्ट को इस तरह से टाइट कर दीजिए। एडजस्टर बोल्ट को टाइट करने के बाद अब आपको 10 नंबर का नट मिलेगा, ये देखिए 10 नंबर का नट, 10 नंबर का रेंच लेकर आप इसे फुल टाइट कर दीजिए। चलिए अब मैं आपको दिखाऊंगा एयर फिल्टर फिट करके। तो ये है एयर फिल्टर। एयर फिल्टर में एक हॉल यहाँ पर है। एयर फिल्टर एयर क्लीनर इनसाइड कवर में यहाँ पर लगेगा। दोस्तों एयर फिल्टर को फिट करने से पहले एयर फिल्टर को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, एयर फिल्टर क्लीन होना चाहिए। एयर फिल्टर में डस्ट लगा हुआ है तो एयर फिल्टर को आप पेट्रोल से वॉश कीजिए। ब्रश कटर हर 10 घंटे चलाने पर एयर फिल्टर को क्लीन करना है। एयर फिल्टर को हर 10 घंटे पे क्लीन करेंगे तो आपका मशीन सही चलेगा और कार्बोरेटर भी जल्दी डैमेज नहीं होगा, इसलिए आप हर 10 घंटे में एयर फिल्टर को क्लीन करें। टॉप कवर को मैं फिट कर रहा हूँ। टॉप कवर में एक एलेंकी बोल्ट लगता है। टॉप कवर को फुल टाइट करने के लिए 4 mm का एलेंकी लगाना है। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए। किसान मशीन यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। स्विच ऑन करके मशीन को एक बार फिर से स्टार्ट करेंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा पार्ट 1, पार्ट 2, पार्ट 3 वीडियो का लिंक पर क्लिक करके आप सभी वीडियो को देख सकते हैं।